कॉफ लोजेंजेस मैराथन के लिए रनर्स तैयार, बड़ा ही दिलचस्प मुकाबला और ये दौड़ शुरू। अरे ये क्या, पॉल्यूशन के धुएं ने इन्हें रेस से उड़ा दिया। एल्कॉफ अच्छी बढ़त बनाए हुए हैं। अरे नहीं, इन जनाब को तो जोरदार बारिश ने धो डाला और इन साहब को तो धूल मिट्टी ने किया ढेर। और ये लीजिए जनाब, हॉट फेवरेट एल्कॉफ लोजेंजेस ने रेस में बाजी मारी। एल्कॉफ का जवाब नहीं। भाई वाह, एल्कॉफ अब मसीहा बनकर सबकी मदद भी कर रहा है। हुर्रे एल्कॉफ। एल्कॉफ लोजेंजेस में है डाइक्लोरोबेंजिल और एमिल मेटाक्रिसोल जैसे एंटीसेप्टिक एजेंट्स का बेजोड़ मिश्रण, जो गले में मौजूद इन्फेक्शन वाले बैक्टीरिया का करे जड़ से सफाया। एल्कॉफ का अनोखा क्विक फॉर्मूला दे गले के दर्द, खराश, खिचखिच और खांसी से तुरंत आराम। एल्कॉफ 4 फ्लेवर्स में उपलब्ध है, हनी लेमन, स्ट्रॉबेरी, मेंथोल और ऑरेंज। एल्कॉफ कफ लोजेंजेस, अब गुड बाय सो थ्रोट।